बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमने बाइक की क्लच साइड खोली है। दोस्तों की कॉलें आ रही हैं कि यार हमें पता नहीं चलता ये चीज़ ख़राब है या वो चीज़ ख़राब है। सारी चीज़ें तो एकदम से हम नहीं बता सकते। अभी ये क्लच वाली साइड खोली है, उसमें क्लच प्लेटें होती हैं, ऑटो क्लच होता है, प्रेशर प्लेटें होती हैं। जो चीज़ ख़राब है हमने अपने पास नई भी रख ली है, पुरानी भी रख ली है। आपको बता देते हैं, आप खुद भी वो चीज़ें चेक कर सकते हैं। ये देखें नाजरीन, ये सारी चीज़ें पुरानी पड़ी हुई हैं जो अंदर से बाइक के निकली हैं। ये सारी चीज़ें नई पड़ी हुई हैं। अब हम आपको इसमें फ़र्क बताते हैं कि ये क्यों चेंज कर रहे हैं। ये चीज़ें हम नहीं चेंज कर रहे, ये भी आपको बता देते हैं कि ये क्यों नहीं कर रहे। ये ठीक है, ये चल जाएंगी, इसके बारे बाद में बता देंगे। पहले हमने जो चीज़ें खोली हैं वो आपको बताते हैं। आप खुद भी ये चीज़ें चेक कर सकते हैं। ये है ऑटो क्लच, ये नया है। ये देखिए, इसके अंदर ये खड्डे नहीं पड़े हुए, बिल्कुल ये साफ है। ये पुराना जो होता है ये चल चल के खड्डे पड़ जाते हैं। ये खड्डे क्यों पड़ते हैं? इसके अंदर ड्राई प्लेट चलनी होती है। हमारा कोई चलाने का थोड़ा सा होता है मसला कि हम लोग इसको सही तरह चलाते नहीं है। सुबह उठ के बाइक को स्टार्ट नहीं करते, क्लच को मूव नहीं करते, ब्रेक के ऊपर पाँव रख के चलाते हैं, क्लच को दबा के चलाते हैं। ये रीज़न होता है ये ऑटो क्लच खराब होने का। ये आपने चेक करना है, जिस पे खड्डे पड़ गए हैं, आपकी ड्राई प्लेट नहीं चल रही, उस वक्त आप ये कोला चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आप क्लच प्लेटों पे आ जाएंगे। ये फैबर देखें, ये घिस जाता है, ये काला स्याह हो गया है, इसके अंदर स्मेल भी आ रही है। ये फैबर जो होता है ये हार्ड भी हो गया हुआ, ये आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आपने ये प्रेशर प्लेटें पकड़ लेनी है। ये नई है, ये पुरानी है। ये बिल्कुल जो इसके ऊपर ये बने होते हैं डॉट से, ये बिल्कुल प्लेन हो गए हुए हैं। ये डॉट जो होते हैं इसलिए कंपनी ने डाले होते हैं। ये क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट ने ऐसे झटका लेके चलना होता है। जब ये प्लेन हो जाते हैं डॉट, फिर ये प्रेशर नहीं मारती। ये नए हैं, ये देखें, ये फैबर हार्ड हो जाता है, ये डॉट जो होते हैं ख़त्म हो जाते हैं। ये प्रेशर प्लेटें जो होती हैं ये मोटाई में भी ज़्यादा होती हैं। ये देखें, ये ब्रीक हो गई हैं। ये इस तरह से चेक करना होता है। ये चेंज करते हैं क्लच प्लेटें, प्रेशर प्लेटें। उसके बाद आपने ये स्प्रिंग रख लेने हैं क्लच बक्से के। ये छोटा भी हो गया है, इसकी तार भी ख़त्म हो गई है, दबाने के साथ ये साथ मिल जाता है। ये क्लच प्लेटों प्रेशर प्लेटों को उठाने में मदद करता है। अगर ये आप स्प्रिंग नहीं चेंज करेंगे, इनकी तार खत्म हो गई है, बाइक की पिकअप नहीं बनेगा, बाइक का प्रेशर नहीं बनेगा। जैसे आप कहते हैं CG 125 का प्रेशर है, मेरी CD 70 का भी प्रेशर ऐसे बन जाए, तो आपने ये स्प्रिंग भी चेंज कर देनी है। उसके बाद आपने ये लिफ्टर चेंज करना है। ये देखें, ऊपर एक खड्डा सा बन गया है, जहाँ क्लच की पतरी होती है वो पेच होता है, एडजस्टर होता है, उसको आपने एडजस्ट करना होता है। वो इधर लग लग के इसका मुंह बन गया, इधर सील लगती है, सील वाली जगह पे भी खड्डा बन गया है। अगर नहीं चेंज करेंगे तो ऑयल भी आएगा इधर से। ये वाली जगह भी खराब है, इसलिए आपने लिफ्टर को चेंज करना होता है, ये ज़रूरी है। उसके बाद आपने ये बुश ले लेना होता है। बुश के ऊपर निशान बन जाते हैं, जरियाँ बन जाती हैं अंदर भी। ये बिल्कुल जो वेट की चूल है उसके ऊपर ये रवां चलना चाहिए। इसके डॉट बने होते हैं, ये डॉट घिस जाते हैं। बुश अगर नहीं चेंज करेंगे, जब आप बॉक्स का नट टाइट करेंगे तो वो जाम हो जाता है। अक्सर क्लच में गाड़ी चलना शुरू हो जाती है, यहाँ गाड़ी का क्लच दबा लें तो वो झटका सा मार देती है। इसलिए ये बुश को हम चेंज करेंगे। बुश के ऊपर निशान पड़ गए हैं, अंदर वेट की चूल के ऊपर बुश फ्री नहीं है, रवा नहीं है, इसलिए ये चेंज करते हैं। उसके बाद ये क्लच बॉक्स का बैरिंग है, ये पुराना है, ये नया है। इसकी प्ले इस तरह भी चेक कर सकते हैं। ये ऐसे ही सेंटर में उंगलियां डाल के साइडों से ये देखें, ये प्ले आ रही है, ये नया है, ये इसमें प्ले नहीं आ रही। अगर आप इसको नहीं चेंज कराएंगे, जब आप क्लच पे हाथ रखते हैं तो शां शां करके आवाज आती है। इसलिए ये जब आप क्लच प्लेटें चेंज कर रहे हैं, ये बॉक्स का बैरिंग चेंज कर दें।
اس میں پرابلم ہے، بعد میں آپ کو سائڈ کلچ والی کھول کے آئل بھی خراب ہو جائے گا، جین بھی خراب ہو جائے گا، اس لیے آپ نے یہ چینج کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ ڈرائی پلیٹ لے لینی ہے، اس کے اوپر یہ فنگر چلائیں، یہ دیکھیں اس کے اوپر کٹ نہیں بنے، اسکریچ نہیں بنے، اگر کھڈے بنے ہوں گے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ بکسا ٹائٹ کر دیتے ہیں گاڑی کلچ میں چلنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھیں یہ ڈرائی پلیٹ ٹھیک ہے، یہ ہم وہی کسٹمر کی جو پرانی ہے اسے فٹ کر رہے ہیں۔ یہ ڈرائیونگ پلیٹ جو ہے یہ بھی ٹھیک ہے، یہ آئل سکرین جالی ہوتی ہے جس سے آئل لوبلیکیٹ کرنا ہوتا ہے، یہ صحیح ہے اس کی دیکھیں کہیں سے پھٹی نہیں ہوئی جالی، یہ صحیح ہے، آپ اس طرح لگا سکتے ہیں۔ یہ چھوٹی باکس کی گراری ہے، یہ ڈرائیونگ پلیٹ کے اندر آنی ہوتی ہے، اگر اس میں پلے وغیرہ آ گئی ہے تو اس صورت میں آپ چینج کر سکتے ہیں۔ سلو پہ آواز مارے گی۔ ہماری اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، فالو کریں۔ سی یو نیکسٹ ٹائم۔